Today, the members of the National Assembly will elect their speaker. There is only one valid nominated member, Raja Parvez Ashraf Sahib. There is only one valid nominated member, Raja Parvez Ashraf Sahib, for the election of the speaker. Proposed through two separate nomination papers, one by Sayyid Khurshid Ahmed Shah, MNA, and the other by Sayyid Naveed Kamar, MNA. Therefore, I declare Raja Parvez Ashraf, MNA, to have been elected as Speaker of the National Assembly of Pakistan. Therefore, I declare Raja Parvez Ashraf, MNA, to have been elected as Speaker of the National Assembly of Pakistan under Article 53 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, read with sub-rule 5 of Rule 9 of the Rules of Procedure and Conduct of the Business in the National Assembly 2007. अब मैं मोहतरम फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर राजा परवेज अशरफ साहब को रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आके हल्फ उठाएं। जी प्लीज खामोशी इख्तियार कीजिए, खामोशी इख्तियार कीजिए, खामोशी इख्तियार कीजिए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मैं राजा परवेज अशरफ सिद्ध के दिल से हल्फ उठाता हूँ, सिद्ध के दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खुलूस नियत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा, कि कौमी असेंबली के स्पीकर की हैसियत से और जब कभी मुझे बहैसियत सदर पाकिस्तान काम करने के लिए कहा जाएगा मैं अपना फराइज व कारहाए मनसबी ईमानदारी अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जम्हूरिया पाकिस्तान के आईन और कानून के मुताबिक और कौमी असेंबली के स्पीकर की हैसियत से असेंबली के कवायद के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी ईमानदारी सालमियत इस्तेकाम बहबूदी और खुशहाली की खातर अंजाम दूंगा कि मैं इस्लामी नजरिए को बरकरार रखने के लिए कोशां रहूंगा जो क़याम पाकिस्तान की बुनियाद है कि मैं अपने ज़ाती मफाद को अपने सरकारी काम या अपने सरकारी फैसलों पर नजरअंदाज नहीं होने दूंगा कि मैं इस्लामी जम्हूरिया पाकिस्तान
कि मैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन को बरकरार रखूंगा, आइन को बरकरार रखूंगा और इसका तहफ्फुज़ और दिफा करूंगा, इसका तहफ्फुज़ और दिफा करूंगा, और ये कि मैं हर हालत में हर किस्म के लोगों के साथ बिला खौफ और रियायत और बिला रग़बत व अनाद कानून के मुताबिक इंसाफ करूंगा, कानून के मुताबिक इंसाफ करूंगा। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है, अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि वो मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए, वो मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز اراکین قومی اسمبلی آف پاکستان میں رب ذوالجلال کے سامنے انتہائی انکساری اور عاجزی کے ساتھ سر کو جھکاتا ہوں جس نے اپنے ایک ادنا بندے کو ایسے باوقار منصب پر بٹھایا میں اپنے قائد سیاست پاکستان کے مرد حر جناب آصف علی زرداری اور آرڈر ان دی ہاؤس پلیز خاموش اور قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید جمہوریت محترمہ بے نظیر بھٹو سمیت جمہوریت کے ہزاروں شہیدوں کے وارث جناب بلاول بھٹو زرداری کا ممنون جنہوں نے خطہ پوٹھوار کے ایک سیاسی کارکن کو اس کرسی کا اہل جانتے ہوئے مجھے نامزد کیا میں قائد ایوان وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب پارلیمانی زعما جناب اسد محمود صاحب جناب مقبول صدیقی صاحب جناب خالد مکسی صاحب جناب اختر جان مینگل صاحب جناب طارق بشیر چیمہ صاحب جناب غوث بخش مہر صاحب جناب نوابزادہ شاہ زین بھکٹی صاحب جناب امیر حیدر ہوتی صاحب جناب اسلم بھوتانی صاحب جناب علی نواز شاہ صاحب اور جناب محسن داور سمیت اس مجلس ایوان کے ایک ایک رکن کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ سب نے جمہوریت حق اظہار رائے اور اس معزز ایوان کی سربلندی کی جد و جہد میں شامل اپنے ایک دیرینہ ساتھی کو اہل پاکستان کی امنگوں کی ترجمان 15ویں قومی اسمبلی کے 22ویں اسپیکر کے طور پر بلا مقابلہ منتخب کیا وطن عزیز پاکستان کے ڈائمنڈ جوبلی سال میں یہ انتخاب اس لحاظ سے بھی
तारीख साज और यादगार है कि यह हमारी मुल्की तारीख का पहला वाकया है कि एक साबिक वजीर आजम को इस मोहतरम मनसब का अहल जाना है। सो आज हमने अपनी पार्लिमानी तारीख में एक नई रस्म का आगाज किया है, जहां महज इक्तदार का जाहो जलाल ही हमारा मतमा नजर नहीं बल्कि इस मुअज्ज़ज़ ईवान की तौकीर और ताजीम भी हमारे पेशे नजर है। बतौर स्पीकर मैं समझता हूं कि यही मेरा सबसे बड़ा चैलेंज होगा। मेरे पेशे नजर बरतानवी तारीख के नामवर मुदब्बर और दारुल अवाम के मशहूर स्पीकर विलियम लैंथल के वो तारीखी अल्फाज भी हैं जब 1642 में ताकत के नशे में चूर एक जावर बादशाह चार्ल्स अव्वल के सामने स्पीकर लैंथल अपने 5 मेंबरान के तहफ्फुज के लिए सीना सपर हो गया और बादशाह को 2 टोक अल्फाज में बताया कि इस ईवान में ना तो मेरी अपनी कोई आंख है जो देख सके, ना ही अपनी कोई जबान है जो बोल सके, मास्वाय इसके जो ये ईवान मुझे दिखाता है और मुझसे बुलवाता है, इस ईवान में मैं फक्त इस ईवान का खादम और वफादार हूं। यह है स्पीकर का वो जो किरदार जो 450 साल के बाद भी तारीख का हिस्सा है। स्पीकर के ओहदे से तवक्को की जाने वाली तमाम तर गैर जानबदारी इस अहम मनसब से वाबस्ता बुर्दबारी और ईवान और उसके मेंबरान के तहफ्फुज के लिए स्पीकर के तौर पर कस्टोडियन ऑफ द हाउस की तमाम रवायत सिर्फ और सिर्फ इस एक वाक्य से बरामद होती है। यही वजह है कि ना हमारे आयन ना ही हमारी कौमी असम्बली के क्वादो जवाबत में कहीं भी कस्टोडियन का लफ्ज मौजूद है, लेकिन ये किरदार स्पीकर के मनसब का लाजमी जुज है। मैं ये कैसे भूल सकता हूं कि जिस कुर्सी के लिए आज इस मुअज्ज़ज़ मेहमान मुअज्ज़ज़ ईवान ने मेरा बिला मुकाबला इंतखाब किया है, उसी मनसब पर सबसे पहले क़याम-ए पाकिस्तान से भी 3 रोज कबल 11 अगस्त 1947 को पाकिस्तान की पहली आइन साज असम्बली ने बाबाए कौम हजरत कायद आजम मोहम्मद अली जना को बिला मुकाबला अपना पहला सरवरा मुंतखब किया। और इसी मसनद पर यह ईवान शहीद जुल्फकार अली भुट्टो को भी मुंतखब कर चुका है। अपने इंतखाब के मौके पर किया गया कायद आजम का खिताब, जहां मुमलकत पाकिस्तान का पहला सरकारी और कौमी आईनी बयानिया है, वहां रियासती ढांचे में मुकन्ना के मरकजी किरदार पर भी मोहर तस्दीक सब्द करता है। इस खिताब में बानिय पाकिस्तान ने 2 टोक अल्फाज में फरमा दिया था कि याद रखिए आप खुद मुख्तार कानून साज अदारा हैं और आपको ही तमाम इख्तियारात हासिल है। सो मुझे ये कहने में कोई बात नहीं कि बतौर स्पीकर मेरी पहली जिम्मेदारी इस ईवान की खुद मुख्तारी इसको हासिल इख्तियारात का तहफ्फुज होगा। मेरी नाकिस राय में ऐसे तभी हो सकता है जब ममलकत और अवाम को दरपेश तमाम अहम मसाइल का फैसला इस ईवान में हो, बंद दरवाजों के पीछे नहीं। जब आईने पाकिस्तान की दफा 91 की जैली शिक 6 की हकीकी रूह को सामने रखते हुए तमाम वफाकी काबीना सिर्फ और सिर्फ इस मुअज्ज़ज़ ईवान को जवाब दे, किसी फर्द वाहिद को नहीं। जब हुकूमत वक्त अवाम के इन मुंतखब नुमाइंदों की राय को मुकदम जाने और अपनी पॉलिसियां पूरी दयानतदारी से इस हाउस में और इससे मुंसलिक कमेटियों को सामने रखे, इस पर मुसल्लत न करें। जब ईवान को ताकत का सरचश्मा समझा जाए, रबर स्टैंप नहीं। हमें याद रखना होगा अहले पाकिस्तान ने मुमलकत के मसाइल का हल तलाश करने के लिए इस ईवान को मुंतखब किया है। सो मसाइल का हल बाहमी मुशावरत और मुकालमे में है, नफरत अदम बर्दाश्त
और नारे की सियासत में नहीं बहसियत सियासी कारकुन। मेरी तरबियत एक ऐसी जमात में हुई है जिसके कायद शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने 10 अप्रैल 1973 को पहले मुतफिका आइन की मंजूरी पर फरमाया था कि हमें एक ऐसा सियासी मुआशरा कायम करने की जरूरत है जहां मकालमे को फरोग दिया जाए मुनाफरत को नहीं, जहां मुख्तलिफ ख्यालात में समझौता हो महाजाराई नहीं, जहां कौमी इत्तफाक राय को फरोग दिया जाए नफाक को नहीं। और ये तो तभी हो सकता है जब हुकूमत अदबी अक्सरियत की बुनियाद पर नहीं बल्कि सबको साथ लेकर चलने की बुनियाद पर की जाए। गुज़िश्ता 3.5 बरसों में हम ये तवातर से कहते आए हैं कि ये ईवान नामुकम्मल है अगर इसमें अपोजिशन की आवाज़ शामिल नहीं। आज बतौर स्पीकर मैं इसे अपना फ़र्ज समझता हूँ कि इस ईवान में अपोजिशन की आवाज़ किसी भी हीले आजमाई से दबाई न जाए बल्कि उसे सुना जाए और उसका एहतराम किया जाए। हमें मसाइल को इस ईवान में लाना है और इस ईवान से बाहर ले जाकर अवाम को तकसीम नहीं करना। सो अंग्रेजी का ये मशहूर मकूला है द मेजॉरिटी मे हैव इट्स वे बट द अपोजिशन मस्ट हैव इट्स से। हमेशा पेशे नज़र हमें रखना होगा। रियासत के अदारों के दरमियान अदब और बाहमी मुशावरत आईने पाकिस्तान की रूह है। तमाम इदारों को अपने दायरा इख्तियार में रहते हुए एक दूसरे की मदद और रहनुमाई करनी चाहिए। इस हवाले से पार्लियामान की तमाम पार्लियामानी और कायमा कमेटियों को फाल और मजबूत करने की ज़रूरत है क्योंकि यही इस ईवान की हकीकी ताकत है। फी जमाना पार्लियामानी सफारतकारी ममालिक के दरमियान मसाइल के हल का बेहतरीन जरिया है। मैं समझता हूँ कि इस ईवान में मौजूद ऐसे कई जीरक और मुदब्बर शख्सियात मौजूद हैं जिनके जरिए हम खित्ते और आलमी सतह पर पाकिस्तान और उसके जमहूरी इदारों का वकार बुलंद कर सकते हैं। पार्लियामानी फ्रेंडशिप ग्रुप्स और बैनुल पार्लियामानी इदारों में हमारी भरपूर शिरकत से ये हदफ हासिल किया जा सकता है। एक फाल प्रेस के बगैर ईवान मुकम्मल नहीं। सो मैं पार्लियामानी रिपोर्टर्स एसोसिएशन के भरपूर तावन का मुश्ताक हूँ और सीनियर सहाफ़ियों की रहनमाई भी चाहूँगा। यकीन रखिए ये ईवान हक के इजहार राय का निगहबान और मुहाफिज है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने एक फाल और मुतहर्रक सिविल सोसाइटी को हकीकी जमहूरियत की असास करार दिया। सो बतौर स्पीकर मेरी कोशिश होगी कि पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ पार्लियामेंट्री सर्विसेज के प्लेटफॉर्म से बार कौंसलों, इंसानी हकूक की तंजीमों, मजदूर तंजीमों और तुलबा यूनियन से इस पार्लियामान के रवाबत बहाल रखे जाएं। ख्वातीन की मुअस्सर शमूलियत इस असेंबली की कामयाबी का राज है। मैं तवक्को करता हूँ कि ख्वातीन अरकान पूरी तनदही से ईवान की कार्रवाई में हिस्सा लेंगी और ख्वातीन अरकान की पार्लियामानी काकस के जरिए पाकिस्तान की औरत के हकूक का दफा करेंगे। अकलियत अरकान और नौजवान अरकान असेंबली को मैं अपनी हकीकी ताकत समझता हूँ क्योंकि इन मज़्ज़ज़ अरकान से मैं तवक्को रखता हूँ कि अवाम के पिसे हुए तबकात के मसाइल को वो बिला खौफ व खतर इस ईवान के सामने रखेंगे। मुअज़्ज़ज़ अरकान पाकिस्तान वक्त के एक अहम दोहराए पर खड़ा है। इसे फैसला करना है कि इसे नाउमीदी के अंधेरों से निकलकर एक हकीकी रोशन ख्याल सबको साथ लेकर चलने वाले और तरक्की पसंद पाकिस्तान को मुंतखब करना है या बोतान तराशी और मुनाफरत की नज़र होकर तकसीम दर तकसीम हो जाना है। और ये फैसला बतौर अवाम के मुंतखब नुमाइंदे आप सबको करना है। मुझे अपनी मुतहद कौमी क़यादत की सलाहियतों पर कामल यकीन है। सो मेरा ईमान है अमानत नूर जिनके सीनों में जिंदा है वो सिर्फ वो हरफ़ यकीन लिखेंगे। अमानत नूर जिनके सीनों में जिंदा है वो हरफ़ यकीन लिखेंगे। हमारी तकदीर और कोई नहीं लिखेगा
हम लिखेंगे। आपकी बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। पाकिस्तान पाइंदाबाद।